जहां एक और पुलिस प्रशासन 2 तारीख से सबक लेकर अलर्ट व मुस्तैद दिखाई दिया, वहीं स्वर्ण संगठनों ने भी जिले में कई जगह पैदल मार्च निकालकर प्रशासनिक अधिकारियों को ज्ञापन देकर अपना विरोध जाहिर किया। फिरोजाबाद के टूंडला नारकी क्षेत्र में पुलिस अतिरिक्त बल के साथ अलर्ट पर थी, जहां 2 तारीख को हुए प्रदर्शन ने गंभीर रूप ले लिया था। इसके साथ ही सिकोहाबाद में भी थाना पुलिस ने एसपी ग्रामीण क्षेत्र के साथ मिलकर सभी चौराहों पर पैदल गश्त करते हुए क्षेत्रवासियों को सुरक्षा का एहसास कराया। साथ ही संदिग्ध लोगों की चेकिंग भी की। बंद का असर सिरसागंज थाना क्षेत्र में भी देखने को मिला, जहां स्वर्ण संगठन के कार्यकर्ताओं ने आरक्षण का जातिगत आधार पर विरोध करते हुए मार्च निकाला। साथ ही बचगांव से नारकी रोड तक युवाओं ने आरक्षण के विरोध में लगाया जाम। युवकों ने जय श्री राम व आरक्षण विरोध के और वंदे मातरम व भारत माता की जय के नारे लगाए। युवकों की भीड़ जुलूस की शक्ल में जगह जगह पर नारे लगाते नजर आई, लेकिन पुलिस ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। यहाँ तक कि युवकों ने सड़कों पर पेड़ भी काट कर डाल दिए। जाम नहीं लगाया गया है। इन बच्चों के द्वारा शांतिपूर्वक अपना प्रदर्शन किया जा रहा था। इनका ज्ञापन ले लिया गया है और ज्ञापन जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से मुख्यमंत्री से पहुंचा दिया जाएगा। धरना रोड में समाप्त कर दिया। धरना भी नहीं था, सब राय पे लोग बच्चे खड़े थे अपना ज्ञापन देने के लिए।